मौसम की तब्दीली की वजह से हर बंदा हो रहा है असरअंदाज, गला ख़राब, खांसी, नज़ला ज़ुकाम। तो उसके लिए हम बनाएंगे होम रेमेडी, जिसमें मैंने अदरक का इस्तेमाल किया है, गुड़ है और 2-3 लौंग हैं, थोड़े से सौंफ हैं, एक दालचीनी का टुकड़ा है और बड़ी इलायची के कुछ दाने हैं और छोटी इलायची के दाने हैं। गुड़ में हमने 2-4 चम्मच पानी शामिल करके और उसमें हमने अदरक का पेस्ट शामिल करना है, बिल्कुल पेस्ट बनाना है, कूट के नहीं शामिल करना। और अच्छे से हम इन सब चीज़ों को पकाएंगे। उसके बाद हम इसमें शामिल करेंगे थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर, थोड़ा सा काला नमक और हल्दी। और जब थोड़ा सा पेस्ट गाढ़ा हो जाएगा तो उसमें हम 1 चम्मच देसी घी शामिल करेंगे। जी, यहाँ पे बिल्कुल हमारा रेडी हो गया है ये वाला मिक्सचर। और इस तरह हम ये कैंडियाँ बना लेंगे। कंप्लीट वीडियो के लिए मेरे यूट्यूब चैनल को विज़िट करें।